सो है वालों, कैसे हो आप सभी लोग। तो लोग आज मैं तुम लोगों को कुछ ऐसा स्पेशल चीज की चीट कोड के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में तुम लोग नहीं जानते हो। तो हाँ भाई लोग, मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ रेन मोड, स्नो मोड और भी बहुत सारी न्यू चीट कोड्स यार। तो भाई लोग वीडियो को स्किप मत करना, नहीं तो यार बहुत सारी चीट कोड तुम लोग मिस करोगे। तो भाई लोग तुम लोग स्क्रीन पे देख ही सकते हो, मेरे पास रेन मोड और स्नो मोड का चीट कोड आ चुका है। तो भाई लोग वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है। तो भाई लोग इस वीडियो पे मैं एम रखता हूँ 100 लाइक्स और 20 सब्सक्राइबर्स। तो भाई लोग ये टारगेट अगर तुम लोग कंप्लीट कर देते हो तो भाई लोग नेक्स्ट वीडियो पे मैं तुम लोगों को एक और न्यू अपकमिंग चीट कोड दे दूंगा। तो भाई लोग सब्सक्राइब कर देना। तो भाई लोग चलो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun